देख रहे हैं न्यूज लाइव, आपके साथ मैं हूं अनुया यादव। जी बिजनेस की खबर पर एक बार फिर मोहर लगी। जीएसटी काउंसिल ने आपदा सेस को लेकर 7 मंत्रियों वाली एक कमेटी का गठन कर दिया। ये कमेटी आपदा सेस को लेकर अपने सुझाव देगी। ये कमेटी प्राकृतिक आपदा को लेकर परिभाषा भी तय करेगी। जी बिजनेस ने आपको 25 सितंबर को एक खबर बताई थी कि सरकार जीएसटी काउंसिल की बैठक में आपदा सेस को लेकर फैसला करने वाली है। केरल सरकार ने यह प्रस्ताव दिया है। मेरे साथ मेरे सहयोगी प्रकाश प्रियदर्शी यहां पर ज्यादा अपडेट के लिए जुड़ेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि वित्त मंत्री ने इस पर क्या कुछ कहा। When this GST was brought in, one of the issues raised was when the finance ministry and the empowered committee were negotiating of all ministers, कि over and above the SDRF and NDRF, states at times, the infected state used to effect a special tax within the state. Now, once that tax levying power is transferred from the state to the GST Council and from the central to the GST Council, that discretion of the state is gone. So we had introduced a provision in the Constitution. It is Article 279 capital A in bracket 4 in bracket F, that with the permission of the GST Council, in the event of a natural calamity, a special rate can be imposed. The Council is empowered now. The views which were expressed in the council, I'll just repeat, because this is an important issue for future also, not only for Kerala. One, must the entire burden be borne as per Kerala's original proposal by the people of the suffering state which has suffered a natural calamity? और मेरे साथ मेरे सहयोगी प्रकाश प्रियदर्शी यहां पर ज्यादा अपडेट के लिए जुड़ गए। प्रकाश, आपदा सेस को लेकर कुछ राज्य विरोध में भी रहे हैं, क्या वजह थी उनके विरोध की, और जो ये कमेटी बनी है वो कब तक अपने सुझाव देगी? देखिए, कुछ राज्य ऐसे थे जैसे कि गुजरात, इसके अलावा उड़ीसा, जिन्होंने इसका विरोध किया। इसके पीछे का उनका मकसद ये था कि अगर किसी एक राज्य में या किसी दूसरे राज्य में इस तरह के प्राकृतिक आपदा की घटनाएं होती हैं और उसका जो आर्थिक बर्डन होगा वो किसी दूसरे राज्य पे क्यों थोपा जाए और दूसरे राज्य के लोगों को उससे परेशानी क्यों हो, ये उनकी एक दलील थी। लेकिन एक ब्रॉड कंसेंसस जो बनी काउंसिल की मीटिंग में, बाकी जो जीएसटी काउंसिल के जो मेंबर्स थे, एक ये सहमति बनी कि किसी एक राज्य पे अगर वहाँ पे प्राकृतिक आपदा आती है तो सिर्फ उसी राज्य को अगर उससे निपटने के लिए छोड़ दिया जाए तो उसके ऊपर ज़्यादा आर्थिक बोझ आएगा और वहाँ का जो बिजनेस है वो पूरी तरीके से चौपट हो जाएगा और दूसरे राज्य में शिफ्ट हो जाएगा, जो कि ठीक नहीं है। लिहाजा इसमें इस बात पे सहमति बनी कि एक कमेटी बने जिसका जिक्र आपने किया, जिसमें 7 मंत्री होंगे। वो कमेटी ये डिसाइड करेगी कि आखिर वो सेस या रेट, एडिशनल रेट, वो किस तरीके से इम्पोज किया जाए, कैसे लगाया जाए, किन किन प्रोडक्ट पे लगाया जाए, वो लग्जरी आइटम हो या सीन गुड्स हो, किसी एक ही राज्य के लिए लगाया जाए या इसको नेशनल लेवल पे कोई सेपरेट फंड बनाया जाए। ये कमेटी ये चर्चा करेगी और 2 से 3 हफ्तों में अपनी रिपोर्ट देगी। मैं आपको ये भी बता दूं कि उस कमेटी में पहाड़ी राज्य के मंत्री होंगे, तराई राज्य के मंत्री होंगे, नॉर्दर्न इंडिया के जो राज्य हैं उसके मंत्री होंगे, और सरकार जो है, वित्त मंत्रालय जो है, आज शाम तक या कल सुबह तक उस जो GOM है, ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स है, उसकी घोषणा कर देगी कि उसमें कौन कौन से मिनिस्टर होंगे और किस किस राज्य के होंगे, और उसके चेयरमैन की भी घोषणा हो जाएगी। इस कमेटी को ये कहा गया है कि 2 से 3 हफ्ते में आप अपनी रिपोर्ट सौंप दीजिए, ताकि जो असर है और जो ये सेस अगर लगाए भी जाते हैं तो जो फंड है वो जल्दी क्रिएट हो और केरल जैसे राज्य को इसका तुरंत फायदा मिले। तो 2 से 3 हफ्ते के अंदर कमेटी अपनी रिपोर्ट, यानी कि 2 से 3 हफ्ते में कमेटी अपनी रिपोर्ट यहाँ पर सौंप देगी। बहुत बहुत शुक्रिया प्रकाश प्रियदर्शी। देखिए, जीएसटी काउंसिल की इस बैठक में राज्यों के घटते जीएसटी कलेक्शन को लेकर भी चर्चा हुई। रेवेन्यू सेक्रेटरी ने बताया कि करीब 10 राज्य ऐसे हैं जहां जीएसटी कलेक्शन गिरा है, जबकि 6 राज्यों में कलेक्शन अच्छा रहा, जिसमें नॉर्थ ईस्ट के राज्य शामिल हैं। लगता था कि जो पहली 5-6 स्टेट्स हैं जहां पे
टैक्सेशन इस 14% के अगर 3 इंक्रीमेंट कर लिए जाएं तो कम हुआ है, तो उनके रीजंस को रेवेन्यू सेक्रेटरी उन 6 में से 5 स्टेट्स में गए और एक डिटेल रिपोर्ट हर स्टेट की प्रेजेंट की है कि इसके पीछे कारण क्या है और उसके स्पेशल सर्कमस्टेंसेस डिस्कस करने की कोशिश की है। एक थ्रेड जो कारणों का कई स्टेट्स में मिला है कि कुछ स्टेट्स में स्पेशल टैक्सेशन हुआ करता था 15-16 में, कहीं परचेज टैक्स था, कहीं एंट्री टैक्स था, और वैट के अतिरिक्त ये जो टैक्स थे जो सबस्यूम हो गए, उसकी वजह से उनका 15-16 थोड़ा इन्फ्लेटेड था।